अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस आज हमने लिए हैं नाइकी के शूज़, मेरे फेवरेट शूज़ हैं अभी तक, जो सबसे फेवरेट है नाइकी को। बॉक्सिंग चेक करो यार, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खोलते हैं जरा, देखते हैं क्या नई चीज़ आई है। वाह जी वाह, ये देखो यार नाइकी का लोगो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए। और ये पता नहीं इसका क्या था, यूके का है ये। 42 साइज़ है, ये आप देखिए। 42 साइज़ कैसा लगता है, ये देखें। एयर जॉर्डन TM स्वूश, वही देखिए नाइकी एयर।